हेलो फ्रेंड्स, माय नेम इज़ देवेंद्र कहार और आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं चैप्टर नंबर 6 जो कि माय चाइल्डहुड, जो कि 9th क्लास की CBSE बुक बिहाइव से लिया गया है। तो चलिए इस चैप्टर को पूरा पढ़ना शुरू करते हैं और इसको पूरा हम हिंदी में समझेंगे। तो चलिए शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आगे आने वाले वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आज हम पढ़ने वाले हैं चैप्टर नंबर 6 जो कि है माय चाइल्डहुड। तो देखिए यहाँ पर किसके चाइल्डहुड की बात की गई है, APJ अब्दुल कलाम के चाइल्डहुड की बात की गई है। तो ये जो चैप्टर है माय चाइल्डहुड उनकी ऑटोबायोग्राफी विंग्स ऑफ फायर से लिया गया है। तो चलिए पढ़ना शुरू करते हैं उनके चाइल्डहुड के बारे में। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे बिफोर यू रीड सेक्शन को। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कैन यू थिंक ऑफ एनी साइंटिस्ट हु हैव ऑल्सो बीन स्टेट्समैन। तो देखिए यहाँ पर बोला गया कि क्या आप किसी साइंटिस्ट को सोच सकते हैं जो एक स्टेटमैन भी रहा हो, मतलब कि एक राजनेता भी रहा हो। अब देखिए आगे लिखा हुआ है APJ Abdul Kalam, whose projects in space, defense and nuclear technology guided India into the 21st century, became our 11th president in 2002। तो देखिए यहाँ पर APJ अब्दुल कलाम के बारे में बोला गया कि उनके जो प्रोजेक्ट थे स्पेस को लेकर के, डिफेंस को लेकर के और न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी को लेकर के इंडिया को गाइड करते हैं 21st सेंचुरी के अंदर, जो कि 2002 में हमारे प्रेसिडेंट भी बने, राष्ट्रपति भी बने। अब आगे लिखा हुआ है इन हिज ऑटोबायोग्राफी विंग्स ऑफ फायर ही स्पीक्स ऑफ हिज चाइल्डहुड। तो देखिए यहाँ पर जो उनकी ऑटोबायोग्राफी है विंग्स ऑफ फायर, उसके अंदर वो अपने चाइल्डहुड मतलब बचपन के बारे में बताते हैं। अब चलते हैं आगे पढ़ते हैं इसको। तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है आई वॉज बोर्न इन टू अ मिडिल क्लास तमिल फैमिली इन द आइलैंड टाउन ऑफ रामेश्वरम इन द अर्स्टवाइल मद्रास स्टेट। तो देखिए यहाँ पर वो बोलते हैं कि मैं एक मिडिल क्लास तमिल फैमिली में उनका जन्म हुआ, आइलैंड टाउन रामेश्वरम में। और अर्स्टवाइल का मतलब होता है फॉर्मर मद्रास, जो कि मद्रास जिसे बोला जाता था। तो कहीं ना कहीं वहाँ पर उनका जन्म हुआ। माई फादर जैनुलाब्दीन हैड नीदर मच फॉर्मल एजुकेशन nor much wealth. Despite these disadvantages, he possessed great innate wisdom and a true generosity of spirit. तो देखिए यहाँ पर वो बोलते हैं कि उनके जो फादर थे जैनुलाब्दीन, उनके पास ना तो इतना फॉर्मल एजुकेशन था, ना ही उनके पास इतना पैसा था, लेकिन इन सारे डिसएडवांटेजेस के बाद भी उनके पास एक ग्रेट इननेट विजडम थी और साथ ही साथ वो उनके पास एक ट्रू जेनरसिटी भी थी। अब आगे बोलते हैं ही हैड एन आइडियल हेल्पमेट इन माई मदर आशी अम्मा। और बोलते कि उनकी एक आइडियल हेल्पमेट भी थी जो मेरी मदर थी आशी अम्मा। आई डू नॉट रिकॉल द एग्जैक्ट नंबर ऑफ पीपल शी फेड एवरी डे। तो देखिए यहाँ पर बोलते हैं कि जो मतलब कि एग्जैक्ट नंबर तो वो बता नहीं पाएंगे कि उनकी माँ कितने लोगों को एवरीडे खाना खिलाती थी। फेड मतलब पता है खाना खिलाना। बट आई एम क्वाइट सर्टेन दैट फार मोर outsider ate with us than all the members of our own family put together। तो देखिए वो बोलते हैं कि कम से कम बहुत ज़्यादा है ना, फार मोर मतलब बहुत ज़्यादा आउटसाइडर मतलब खाना खाया करते थे। अगर मैं अपनी फैमिली के सारे मेंबर को भी एक साथ इकट्ठा कर दूँ तो भी वो आउटसाइडर बहुत ज़्यादा थे, ऐसा वो यहाँ पर बोल रहे हैं। मतलब इतने लोगों को उनकी मदर जो है खाना खिलाती थी। अब देखिए आगे क्या होता है। आई वॉज वन ऑफ मैनी चिल्ड्रन अ शॉर्ट बॉय विथ रेदर अनडिस्टिंग्विश्ड लुक्स बोर्न टू टॉल एंड हैंडसम पेरेंट्स। तो देखिए यहाँ पर बोलते हैं कि मैं भी मतलब मैनी चिल्ड्रन में से एक था जो कि शॉर्ट था, छोटा सा बच्चा था, और अनडिस्टिंग्विश मतलब साधारण सा लुक था, जो कि एक टॉल और हैंडसम पेरेंट्स को पैदा हुआ था, ऐसा वो बोलते हैं। वी लिव्ड इन आवर एंसेस्ट्रल हाउस विच वॉज बिल्ड इन द मिडिल ऑफ द 19th सेंचुरी। इट वॉज अ फेयरली लार्ज पक्का हाउस मेड ऑफ लाइमस्टोन एंड ब्रिक ऑन द मॉस्क स्ट्रीट इन रामेश्वरम। तो देखिए यहाँ पर वो बोलते हैं कि हम कहाँ पर रहा करते थे, एंसेस्ट्रल हाउस मतलब जो उनके पुरानी हवेली, दादा परदादा की हवेली वगैरह या मतलब घर जो हुआ था उसमें वो रहा करते थे। फिर बोलते हैं इसको कब बनाया गया था, 19th सेंचुरी के बीच में बनाया गया था। ये फेयरली एक पक्का हाउस था, पक्का मतलब कि जो ईंट का और इन सब का बनता है, तो लाइम स्टोन का ही बना हुआ था, चूने के पत्थर का और ब्रिक ईंट वीट लगा करके इसको बनाया गया था, जो कि कहाँ पर था, रामेश्वरम की मॉस्क स्ट्रीट पर था ये घर। अब आगे देखिए क्या बोलते हैं। माई ऑस्टर फादर यूज टू अवॉइड ऑल इनएसेंशियल कम्फर्ट्स एंड लग्जरीज। However, all necessities were provided for in the terms of food, medicine or clothes. In fact, I would say mine was a very secure childhood, both materially and emotionally। तो देखिए यहाँ पर बोलते हैं कि जो मेरे ऑस्टर फादर मतलब सिंपल और स्ट्रिक्ट जो फादर थे, वो क्या करते थे कि सारी इन असेंशियल जो कंफर्ट्स और लग्जरी थी उसको अवॉइड किया करते थे। हालांकि सारी नेसेसिटीज़ जो थी वो क्या करते थे, प्रोवाइड कराई जाती थी। कहने का मतलब जैसे कि फूड हुआ, मेडिसिन हुई और क्लॉथ्स हुई, ये सब हमें मिलता था। इनफैक्ट वो ऐसा बोलना चाहते हैं कि मेरा जो चाइल्डहुड था वो बहुत सिक्योर था, मटेरियली भी और इमोशनली भी, ऐसा वो यहाँ पर बोलते हैं। अब देखिए आगे क्या होता है। The Second World War broke out in 1939
व्हेन आई वॉज 8 years old। तो देखिए वो बोलते हैं कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर 1939 के अंदर हुआ जब वो उनकी जो एज थी वो 8 साल थी। फॉर रीजन्स आई हैव नेवर बीन एबल टू अंडरस्टैंड अ सडन डिमांड फॉर टैमराइंड सीड्स इरप्टेड इन द मार्केट। तो देखिए बोलते कि कुछ ऐसा रीज़न रहा जिसके कारण से मैं समझ नहीं पाया, अचानक से जो इमली के बीज होते थे, टैमराइंड सीड्स, इमली के बीज जो हुआ करते थे, उनकी डिमांड मार्केट में अचानक बढ़ गई। आई यूज टू कलेक्ट द सीड्स एंड सेल देम टू अ प्रोविजन शॉप ऑन मॉस्क स्ट्रीट। तो देखिए यहाँ पर वो बोलते हैं कि वो क्या करते थे, आई यूज टू कलेक्ट, मतलब जो सीड्स थे उनको बिना करते थे और उसको प्रोविजन शॉप पर क्या मॉस्क स्ट्रीट पर बेच दिया करते थे, सेल कर दिया करते थे। अ डेज कलेक्शन वुड फेच मी द प्रिंसेस सम ऑफ 1 आना। तो देखिए यहाँ पर बोला गया है कि जो डेज का कलेक्शन होता था एक दिन का, उनको कम से कम 1 आना प्रिंसेस सम मतलब मिल जाया करता था। तो देखिए जेनरस अमाउंट, यहाँ पर एक आयरोनिक सिचुएशन दी गई है, तो एक जेनरस अमाउंट उनको मिल जाया करता था 1 आना। My brother-in-law Jalaluddin would tell me stories about the war which I would later attempt to trace in the headlines in Dinamani। तो देखिए यहाँ पर बोला गया कि जो उनके ब्रदर इन लॉ थे जलालुद्दीन, वो उनको जो वॉर होता था उसकी स्टोरीज़ बताया करते थे। फिर बाद में वो क्या करते थे, उस चीज़ को ट्रेस करने की, ढूंढने की कोशिश करते थे, हेडलाइंस को जो वॉर के बारे में हुआ करती थी दीनामनी के अंदर। देखिए दीनामनी यहाँ पर एक तमिल न्यूज़पेपर है, तो उसके अंदर वो हेडलाइन देखा करते थे वॉर के बारे में। अब देखिए आगे क्या बोलते हैं, आर एरिया बीइंग आइसोलेटेड वॉज कम्प्लीटली अनअफेक्टेड बाय द वॉर। जो उनका एरिया था बिल्कुल अलग था और जो वॉर था उससे बिल्कुल अनअफेक्टेड था। अब देखिए आगे बोलते हैं, बट सून इंडिया वॉज फोर्स्ड टू ज्वाइन द एलाइड फोर्सेज एंड समथिंग लाइक स्टेट ऑफ एमरजेंसी वॉज डिक्लेयर। लेकिन जल्दी क्या कर दिया गया, जो इंडिया था उसको फोर्स किया गया कि वो एलाइड फोर्स को ज्वाइन करे वर्ल्ड वॉर के लिए, और अचानक से जो एमरजेंसी थी उसको डिक्लेयर कर दिया गया। द फर्स्ट कैजुअलिटी केम इन द फॉर्म ऑफ द सस्पेंशन ऑफ द ट्रेन हॉल्ट एट रामेश्वरम स्टेशन। तो देखिए सबसे पहली जो कैजुअलिटी, जो समस्या आई थी वो ये आई थी, इस फॉर्म में सस्पेंशन हो गया था, मतलब कि वहाँ पर एंड हो गया था, जो ट्रेन रुकती थी, मतलब कि जो रामेश्वरम टेम्पल था, रामेश्वरम जो जगह थी, स्टेशन था, वहाँ पर अब जो ट्रेन थी वो अब नहीं रुकेगी, मतलब डायरेक्ट निकल जाएगी स्टेशन पर, ट्रेन का रुकना अब बंद कर दिया गया था। तो देखिए यहाँ पर आगे बोलते हैं, द न्यूज़पेपर्स नाउ हैड टू बी बंडल एंड थ्रोन आउट फ्रॉम द मूविंग ट्रेन ऑन द रामेश्वरम रोड बिटवीन रामेश्वरम एंड धनुषकोडी। तो देखिए यहाँ पर बोला गया था, जो न्यूज़पेपर्स थे उसको क्या करना था कि बंडल करते थे और उसको मतलब मूविंग ट्रेन में से ही जो रामेश्वरम रोड था वहाँ पर फेंक दिया जाता था। तो ये जो ट्रेन थी ये रामेश्वरम और धनुषकोडी के बीच में मतलब निकलती थी, मतलब कि यहाँ पर जो धनुषकोडी थी वहाँ पर अब डायरेक्ट ये ट्रेन जा रही थी, रामेश्वरम स्टेशन पर अब नहीं रुक रही थी, तो ये कैजुअलिटी वहाँ पर हुई थी। अब देखिए आगे बोलते हैं, दैट फोर्स्ड माई कजिन शमसुद्दीन who distributed newspaper in Rameshwaram to look for a helping hands to catch the bundles, and as if naturally I filled the slot। तो देखिए यहाँ पर बोलते हैं कि जो उनका कज़िन था शमसुद्दीन, जो कि न्यूज़पेपर बेचा करता था रामेश्वरम के अंदर, तो उसको ज़रूरत पड़ी कि हेल्पिंग हैंड्स की जो कि बंडल को कैच कर सके नेचुरली, तो वो बोलते हैं कि आई फिल्ड द स्लॉट। तो देखिए यहाँ पर जो मतलब चलती ट्रेन में से न्यूज़पेपर फेंके जाते थे, तो उसको कैच करने के लिए किसी व्यक्ति की ज़रूरत थी। तो जो उनके शमसुद्दीन, जो उनके कज़िन थे, तो वो कहीं ना कहीं जो एपीजे अब्दुल कलाम थे उनकी मदद लेते हैं और वो यहाँ पर उनकी मदद करते हैं न्यूज़पेपर को कैच करने में से, चलती ट्रेन में से। अब देखिए आगे क्या होता है, शमसुद्दीन हेल्प्ड मी अर्न माई फर्स्ट वेजेस। जो शमसुद्दीन था उन्होंने क्या करा, उनके फर्स्ट वेजेस मतलब पहली मजदूरी कमाने में उनकी मदद की। हाफ अ सेंचुरी लेटर आई कैन स्टिल फील द सर्ग ऑफ प्राइड इन अर्निंग माई ओन मनी फॉर द फर्स्ट टाइम। तो देखिए यहाँ पर वो बोलते हैं कि हाफ अ सेंचुरी लेटर, मतलब कम से कम 50 साल बाद जो एपीजे अब्दुल कलाम जब वो ये चीज़ लिख रहे हैं, तो उनको उस वक्त भी मतलब प्राइड फील हो रहा, मतलब एक स्वाभिमान उनके मन में आता है, और कहीं ना कहीं वो जो उनकी पहली अर्निंग थी उसको लेकर के वो बहुत ज़्यादा खुश होते हैं, जो कि उन्होंने फर्स्ट टाइम अर्न किए थे पैसे। अब देखिए आगे क्या होता है, Every child is born with some inherited characteristics into a specific psycho-economic and emotional environment and trained in certain ways by figure of authority। तो देखिए यहाँ पर बोला गया है कि जो एवरी चाइल्ड मतलब जो बच्चा पैदा होता है उसके अंदर कुछ इनहेरिटेड कैरेक्टरिस्टिक्स होती है, मतलब जन्मजात विशेषताएं होती है जो अपने माता पिता से मिली हुई होती है, जो कहीं ना कहीं एक स्पेसिफिक साइको इकोनॉमिक जो इमोशनल इन्वायरमेंट होता है उसके अंदर उसको मतलब जब पलता बढ़ता है एक साइको इकोनॉमिक इन्वायरमेंट के अंदर, तो उससे वो चीज़ें सीखता है और ट्रेंड किया जाता है, मतलब फिगर्स ऑफ अथॉरिटी द्वारा, है ना, माता पिता या वगैरह ये जो होते हैं उनके द्वारा ये चीज़ें की जाती है।
आई इनहेरिटेड ऑनेस्टी एंड सेल्फ डिसिप्लिन फ्रॉम माई फादर। तो देखिए यहाँ पर बोलते हैं कि मैं जो था मेरे अंदर ऑनेस्टी और सेल्फ डिसिप्लिन था, इनहेरिटेड था अपने फादर की वजह से, क्योंकि मेरे फादर जो थे उनके अंदर अच्छा डिसिप्लिन था और वो ऑनेस्टी की तरफ ध्यान देते थे या ऑनेस्ट थे। फ्रॉम माई मदर आई इनहेरिटेड फेथ इन गुडनेस एंड डीप काइंडनेस एंड सो डिड माई 3 ब्रदर्स एंड सिस्टर। तो देखिए यहाँ पर बोला गया कि जो मेरी मदर से मुझे इनहेरिटेड हुआ था, जन्मजात जो चीज़ें मिली थी वो थी गुडनेस और डीप काइंडनेस थी, और जो मेरे 3 ब्रदर्स थे और सिस्टर थे उनके अंदर भी ये सारी चीज़ें थी। आई हैड 3 क्लोज फ्रेंड्स इन माई चाइल्डहुड। तो बोलते कि मेरे 3 क्लोज फ्रेंड थे चाइल्डहुड में, रामानंद शास्त्री, अरविंदन एंड शिव प्रकाशन। तो ये तीनों के नाम यहाँ पर लिखे गए हैं कि रामानंद शास्त्री, अरविंदन और शिव प्रकाशन, इनके 3 जो बेस्ट फ्रेंड थे, क्लोज फ्रेंड थे। अब देखिए आगे क्या होता है। ऑल दिस बॉयज़ वर फ्रॉम ऑर्थोडॉक्स हिंदू ब्राह्मण फैमिलीज़। तो ये तीनों जो बच्चे थे ये ऑर्थोडॉक्स, जो स्ट्रिक्ट मतलब अपने रिलीजियस को फॉलो करते हैं, कट्टर जिसे हम बोल सकते हैं, तो कट्टर हिंदू ब्राह्मण फैमिली से ये बिलोंग करते थे। As children, none of us ever felt any differences amongst ourselves because of our religious differences and upbringing। तो देखिए यहाँ पर बोला गया है कि हम जब बच्चे थे एज ए चिल्ड्रन, तो हमने कभी भी ऐसा कोई डिफरेंस को मतलब अंतर को फील नहीं किया है ना, हमारे अंदर हमारे बीच में हमारे रिलीजियस डिफरेंसेस को लेकर के, जैसे कि कोई मुसलमान है, कोई ब्राह्मण है, तो इस वजह से हमने मतलब हमारे बीच में इस चीज़ को लेकर के कभी भी कोई फ़र्क नहीं आया, ऐसा वो बोलते हैं। In fact, Ramanand Shastri was the son of Pakshi Lakshman Shastri, the high priest of the Rameshwaram temple। और वो यहाँ पर बोलते हैं इनफैक्ट जो रामानाथ शास्त्री था वो कहीं ना कहीं जो हाई प्रिस्ट थे रामेश्वरम टेम्पल के, है ना, लक्ष्मण शास्त्री उनका बेटा था। लेटर ही टुक ओवर द priesthood of the Rameshwaram temple from his father। Arvindan went into the business of arranging transport for visiting pilgrims and Shiv Prakashan became a catering contractor for the Southern Railway। तो देखिए यहाँ पर बोला गया कि जो रामानाथ शास्त्री था उसने अपने मतलब प्रेस्टहुड मतलब कि पुजारी बना वो अपने रामेश्वरम टेम्पल के अंदर, जो कि उसके पेरेंट्स से उसको मिली अपने फादर के स्थान पर। और जो अरविंदन था वो क्या हुआ, उसने बिजनेस शुरू किया ट्रांसपोर्ट का, विजिटिंग पिलग्रिम्स का, है ना, जो मतलब तीर्थ स्थान वगैरह होते हैं उनका ट्रांसपोर्ट को वो अरेंज किया करता था, कोई अगर कहीं जाता तो उनके लिए। और जो शिव प्रकाशन था वो क्या था, कैटरिंग कॉन्ट्रैक्टर बना, मतलब खाने पीने के लिए जो कॉन्ट्रैक्ट लेता है साउथर्न रेलवे के अंदर। तो इस तरीके से वो यहाँ पर तीनों के बारे में बता रहे हैं। अब देखिए आगे क्या होता है। ड्यूरिंग द एनुअल सीताराम कल्याणम सेरेमनी आर फैमिली यूज्ड टू अरेंज बोट्स with a special platform for carrying idols of the Lord from the temple to the marriage site situated in the middle of the pond called Ncert, which was near our house। तो देखिए यहाँ पर बोला गया कि ड्यूरिंग एनुअल सीताराम कल्याण, मतलब जो उनकी कल्याण मतलब शादी की यहाँ पर बात की कि जो सीताराम मतलब श्री राम और जो सीता होती थी उनकी जब शादी कराई जाती थी तो उनको कल्याणम बोला जाता था। तो उनकी जो सेरेमनी हुआ करती थी, तो जो एपीजे अब्दुल कलाम थे उनकी फैमिली क्या करती थी, बोट्स को अरेंज करने का काम करती थी, जिसमें वो क्या करती थी कि स्पेशल प्लेटफॉर्म बनाती थी, किस चीज़ के लिए, जो आइडल्स होते हैं उनको कैरी कर सके, मतलब जो मूर्तियाँ होती है जो भगवान की हुआ करती थी। तो वो टेम्पल से लेकर के मैरिज साइट्स, मतलब ये साइट कहाँ पर थी, मिडिल ऑफ द पॉन्ड, मतलब जो तालाब था उसके बीच में, जिसको है ना जिसको राम तीर्थ बोला जाता था, जो कि उनके घर के बिल्कुल पास हुआ करती थी। तो वहाँ पर उनको वो ले जाने का काम किया करते थे, जो आइडल्स होती थी उनको मैरिज साइट पर ले जाया करते थे। तो इस तरीके से वो भी काम किया करते थे। इवेंट्स फ्रॉम द रामायण एंड फ्रॉम द लाइफ ऑफ द प्रोफेट वर द बेड टाइम स्टोरी माई मदर एंड ग्रैंड मदर वुड टेल द चिल्ड्रन इन आवर फैमिली। तो देखिए यहाँ पर बोला गया कि जो रामायण से इवेंट्स निकल करके आते थे और जो प्रॉफिट मतलब जो पैगंबर वगैरह होते हैं तो उनकी लाइफ से जो भी किस्से कहानी निकल करके आते थे वो हमारी बेड टाइम स्टोरी, मतलब सोने के टाइम पर जो हमारी ग्रैंड मदर और जो मदर हुआ करती थी वो हमें सुनाया करती थी सभी बच्चों को फैमिली के अंदर। तो ऐसा वो यहाँ पर बोल रहे हैं। अब देखिए आगे क्या होता है। वन डे व्हेन आई वाज इन द 5th स्टैंडर्ड एट द रामेश्वरम एलिमेंट्री स्कूल अ न्यू टीचर केम टू आवर क्लास। तो देखिए यहाँ पर बोलते हैं जब वो 5th स्टैंडर्ड में थे रामेश्वरम एलिमेंट्री स्कूल के अंदर, एक न्यू टीचर उनकी क्लास में आते हैं। आई यूज टू वियर अ केप विच मार्क्ड मी एज अ मुस्लिम एंड आई ऑलवेज सेट इन द फ्रंट रो नेक्स्ट टू रामानाथ शास्त्री। तो देखिए यहाँ पर वो बोलते हैं कि मैं जो केप है वो पहना करता था जिससे मैं मुस्लिम लगा करता था। और फिर आगे बोलते हैं कि मैं हमेशा कहाँ पर फ्रंट रो में बैठा करता था, रामानाथ शास्त्री के पास में। हु वॉर द, देखिए यहाँ पर रामानाथ शास्त्री की बात की जा रही है। हु वॉर सेक्रेट थ्रेड,
जो रामानंद शास्त्री था एक सेक्रेट थ्रेड, मतलब जो ब्राह्मणों को पहना जाता है धागा वो पहना करता था, जो जिसको जनेऊ शायद बोलते हैं, तो वो पहना करता था। द न्यू टीचर कुड नॉट स्टमक अ हिंदू प्रिस्ट सन सिटिंग विद अ मुस्लिम बॉय। तो देखिए यहाँ पर बोला गया कि जो न्यू टीचर था उसको कुड नॉट स्टमक मतलब कि कुड नॉट टॉलरेट, तो नए टीचर को ये बर्दाश्त नहीं हुआ कि एक हिंदू प्रिस्ट का बच्चा जो है वो एक मुसलमान के साथ में बैठा हुआ है। अब देखिए आगे क्या बोलते हैं। In accordance with our social ranking, as the new teacher show it, I was asked to go and sit on the back bench. तो देखिए यहाँ पर बोला गया है कि हमारी जो सोशल रैंकिंग है उसके अनुसार जो नया टीचर जो देखता है तो वो क्या करता है, मुझे बोलता है कि जाओ और जा कर के पीछे वाली बेंच पर बैठ जाओ, मतलब कि जो नया टीचर होता है एपीजे अब्दुल कलाम को पीछे की बेंच पर बिठा देता है। आई फेल्ट वेरी सैड एंड सो डिड रामानंद शास्त्री। तो देखिए यहाँ पर बोला गया है कि जो एपीजे अब्दुल कलाम थे उनको बहुत बुरा लगता है और ऐसा ही बुरा रामानंद शास्त्री उनके फ्रेंड को भी लगता है। अब देखिए आगे क्या होता है। ही लुक्ड अटरली डाउनकास्ट एज आई शिफ्टेड टू माई सीट इन द लास्ट रो। तो देखिए यहाँ पर बोला गया डाउनकास्ट का मतलब होता है सैड और डिप्रेस्ड। तो देखिए अटरली वो बहुत ज़्यादा मतलब जो रामानंद शास्त्री होता है वो भी बहुत ज़्यादा सैड हो जाता है इस चीज़ को लेकर के, जब जो एपीजे अब्दुल कलाम होते हैं उनको लास्ट रो में शिफ्ट किया जाता है, लास्ट रो पर लास्ट सीट में भेजा जाता है। The image of him weeping when I shifted to the last row left a lasting impression on me। तो देखिए यहाँ पर जब उसकी इमेज रोते हुए की जो मतलब रामानंद शास्त्री है उनके रोते हुए की जब इमेज वो देखते हैं जब उनको शिफ्ट किया जाता है लास्ट रो में एपीजे अब्दुल कलाम को, तो इसका बहुत ज़्यादा असर एपीजे अब्दुल कलाम के ऊपर पड़ता है। मतलब कि जब उनको शिफ्ट किया जाता है तो उनका जो फ्रेंड होता है रामानंद शास्त्री उसको भी बहुत ज़्यादा बुरा लग रहा होता है और इस वजह से उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं। अब देखिए आगे क्या होता है। आफ्टर स्कूल वी वेंट होम एंड टोल्ड आवर रिस्पेक्टिव पेरेंट्स द इंसिडेंट। तो देखिए यहाँ पर बोलते हैं कि स्कूल के बाद में वो घर पे जाते हैं और सारा जो इंसिडेंट होता है अपने पेरेंट्स को बताते हैं। लक्ष्मण शास्त्री समवन द टीचर एंड इन आवर प्रेजेंस told the teacher that he should not spread the poison of the social inequality and communal intolerance in the minds of innocent children। तो देखिए यहाँ पर बोला गया जो लक्ष्मण शास्त्री होते हैं वो टीचर को बुलाते हैं हमारी उपस्थिति में और उस टीचर को बोलते हैं कि उसको ऐसा नहीं करना चाहिए, स्प्रेड ऐसा पॉइजन स्प्रेड नहीं करना चाहिए सोशल इनइक्वलिटी का और कम्युनल इंटॉलरेंस का। कहाँ पर जो इनोसेंट बच्चे होते हैं उनके माइंड में ऐसी चीज़ें उसको नहीं डालनी चाहिए, ऐसा उस टीचर को बोलते हैं। ही ब्लंटली आस्क्ड द टीचर टू इधर अपोलोजाइज और क्विट द स्कूल एंड द आइलैंड। तो देखिए यहाँ पर जो रामानंद शास्त्री के जो पिताजी होते हैं वो बोलते हैं टीचर को कि या तो तुम अपोलोजाइज करो या फिर ये आइलैंड और स्कूल को छोड़ दो, ऐसा वो बोलते हैं। नॉट ओनली डिड द टीचर रिग्रेट हिज बिहेवियर बट द स्ट्रॉन्ग सेंस ऑफ कन्विक्शन लक्ष्मण शास्त्री कन्वेड अल्टीमेटली रिफॉर्म्ड दिस यंग टीचर। तो देखिए यहाँ पर बोला गया कि जो मतलब टीचर होता है उसको रिग्रेट ही फील नहीं होता मतलब उसके बिहेवियर पर, बल्कि जो उसका कन्विक्शन जो विश्वास होता है मतलब स्ट्रॉन्ग बिलीव या ओपिनियन होता है वो भी अल्टीमेटली कहीं ना कहीं चेंज हो जाता है। जो लक्ष्मण शास्त्री का जो कन्वे करने का तरीका होता है उसकी वजह से जो टीचर होता है उसका मतलब कन्विक्शन या विश्वास जो होता है वो भी बिल्कुल चेंज हो जाता है। अब देखिए आगे क्या होता है। ऑन द होल द स्मॉल सोसाइटी ऑफ रामेश्वरम was very rigid in terms of the segregation of different social groups। तो देखिए यहाँ पर बोला गया है जो रामेश्वरम की सोसाइटी थी वो बहुत ज़्यादा मतलब रिजिड थी अपने जो सोशल ग्रुप्स जो होते थे उनका सेग्रीगेशन को लेकर के। जो डिफरेंट ग्रुप हुआ करते थे मतलब कि जैसे कि ब्राह्मण और वैश्य शूद्र इस तरह के ग्रुप्स हुआ करते थे, इन सब चीज़ों को लेकर के वो बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट थे। However, my science teacher Shiva Subramanya Iyer, though an orthodox Brahmin with a very conservative wife, was something of a rebel। तो देखिए यहाँ पर बोला गया है कि जो उनके साइंस टीचर थे शिवा सुब्रमण्यम अय्यर, तो वो बहुत ज़्यादा ऑर्थोडॉक्स ब्राह्मण मतलब कट्टर ब्राह्मण फैमिली से थे और उनकी एक कंजर्वेटिव ट्रेडिशनल वाइफ थी, हर चीज़ को ट्रेडिशनली फॉलो करने वाली। ये एक समथिंग रेबल टाइप के इंसान थे, विद्रोही टाइप के। ही डिड हिज बेस्ट टू ब्रेक सोशल बैरियर्स so that people from varying backgrounds could mingle easily। तो देखिए यहाँ पर बोला गया कि जो शिवा सुब्रमण्यम थे इन्होंने बहुत कोशिश करी सोशल बैरियर्स को तोड़ने की, अपना बेस्ट करने की कोशिश करी ताकि वेरिंग बैकग्राउंड से जो लोग होते हैं वो आसानी से इजीली मिंगल कर सके, मिल सके। ही यूज्ड टू स्पेंड आवर्स विथ मी एंड वुड से Kalam, I want you to develop so that you are on par with the high educated people
ऑफ द बिग सिटीज़। तो देखिए यहाँ पर बोला गया है कि ये जो शिवा सुब्रमण्य अय्यर थे, जो उनके साइंस टीचर थे, वो इनके साथ में आवर्स स्पेंड किया करते थे, समय बहुत ज़्यादा स्पेंड किया करते थे। और उससे जो कलाम थे उनसे बोला करते थे कि मैं चाहता हूँ कि तुम खुद को डेवलप करो ताकि तुम ऑन पार मतलब लेवल पर रहो, है ना। किन लोगों के जो हाई एजुकेटेड लोग जो होते हैं ना, जो बिग सिटीज़ के अंदर होते हैं, तो उनके लेवल पर तुम आ जाओ, ऐसा मैं चाहता हूँ, ऐसा मतलब उनके टीचर बोलते हैं। अब देखिए आगे क्या होता है। वन डे ही इन्वाइटेड मी टू हिज होम फॉर अ मील। तो देखिए यहाँ पर बोला गया है कि जो शिवा सुब्रमण्यम अय्यर जो थे, है ना, शिवा सुब्रमण्य अय्यर, तो उन्होंने क्या किया कि उनको एक दिन अपने घर पर इनवाइट करते हैं कलाम को खाने के लिए। हिज वाइफ वॉज हॉरिफाइड at the idea of a Muslim boy being invited to the dine in her ritual pure kitchen। तो देखिए यहाँ पर बोला गया जो उनकी वाइफ थी वो बहुत ज़्यादा हॉरिफाइड, जो उनके टीचर थे उनकी वाइफ बहुत ज़्यादा डर जाती है। उनके दिमाग में एक विचार आता है कि मुस्लिम बॉय को इनवाइट किया गया है खाने के लिए उनके रिचुअल प्योर किचन के अंदर, तो इस चीज़ को लेकर के वो बहुत ज़्यादा मतलब डर उनके मन में बैठ जाता है। शी रिफ्यूज्ड टू सर्व मी इन हर किचन। और यहाँ पर जो उनकी जो वाइफ होती है वो सर्व करने के लिए मना कर देती किचन के अंदर। शिवा सुब्रमण्य अय्यर वॉज नॉट perturbed नो डिड ही गेट एंग्री विथ हिज वाइफ। तो देखिए यहाँ पर बोला गया कि जो शिवा सुब्रमण्य थे वो उनकी वाइफ से perturbed मतलब परेशान नहीं होते और उन पर गुस्सा भी नहीं करते हैं, बट इंस्टीड, पर इसके अलावा वो क्या करते हैं, served me with his own hands and sat down beside me to eat his meal। तो देखिए यहाँ पर बोलते हैं उन्होंने अपने हाथों से सर्व किया और मेरे पास में ही बैठ करके अपना खाना खाया, ऐसा वो बोलते हैं जो मतलब जो उनके टीचर होते हैं। His wife watched us from behind the kitchen door। जो उनकी वाइफ थी वो क्या कर रही थी, जो किचन का डोर था उसके पीछे से हमें देख रही थी। I wondered whether she had observed any difference in the way I ate rice, drank water or cleaned the floor after the meal। तो देखिए यहाँ पर वो जो एपीजे अब्दुल कलाम होते हैं वो थोड़ा सा मतलब कि चकित हो जाते हैं कि क्या उनकी जो वाइफ है जो उनको ऑब्जर्व कर रही है उन्होंने कोई डिफरेंस देखा है, जिस तरीके से वो मतलब राइस खा रहे थे और पानी पी रहे थे, और जिस तरीके से उन्होंने खाने के बाद में फ्लोर को साफ़ किया, इस तरीके से वो यहाँ पर सोच रहे हैं। When I was leaving his house, शिवा सुब्रमण्य अय्यर invited me to join him for dinner again the next weekend। तो देखिए यहाँ पर बोला गया है कि जब वो उनके घर को मतलब वो जब जा रहे थे, कलाम जो है अब्दुल कलाम, वो जब जा रहे थे उनके घर से, तो शिवा सुब्रमण्य अय्यर जो थे उन्होंने वापस से उनको इनवाइट किया डिनर के लिए नेक्स्ट वीकेंड पर। अब देखिए आगे क्या होता है। Observing my hesitation, he told me not to get upset, saying once you decide to change the system, such problems have to be confronted। तो देखिए यहाँ पर बोला गया जब उनके टीचर उनको वापस से इनवाइट करते हैं तो कहीं ना कहीं जो एपीजे अब्दुल कलाम होते हैं बहुत ज़्यादा हेजिटेशन उनके अंदर होता है। तो इस हेजिटेशन को देख करके जो उनके टीचर होते हैं बोलते हैं कि अपसेट होने की ज़रूरत नहीं है, और वो बोलते हैं कि एक बार जब अगर तुम डिसाइड कर लो किसी सिस्टम को चेंज करने के लिए तो कुछ प्रॉब्लम्स को तुम्हें फेस करना ही होगा। When I visited his house the next week, Shiva Subramanya Iyengar's wife took me inside her kitchen and served me food with her own hands। तो देखिए यहाँ पर बोला गया जब नेक्स्ट वीक वो विज़िट करते हैं उनके घर पर खाना खाने के लिए, तो जो उनकी वाइफ होती है तो वो उनको अपने किचन में लेकर के जाती है इनसाइड द किचन, और फिर उसको अपने हाथों से उनको मतलब खाना खिलाती है, ऐसा मतलब जो है एपीजे अब्दुल कलाम बोल रहे हैं। अब देखिए आगे क्या होता है। देन द सेकेंड वर्ल्ड वॉर वॉज ओवर एंड इंडियाज़ फ्रीडम वॉज इमिनेंट। तो देखिए यहाँ पर बोला गया कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर होता है वो ख़त्म हो जाता है और इंडिया को जो है फ्रीडम मिल जाती है, आसन हो जाता है मतलब फ्रीडम पर। इंडियंस विल बिल्ड देयर ओन इंडिया डिक्लेयर्ड गांधी जी। और गांधी जी जो होते हैं वो बोलते हैं कि इंडिया जो है अपना इंडियंस जो है वो अपना खुद का इंडिया बनाएंगे, ऐसा डिक्लेयर करते हैं गांधी जी। द होल कंट्री वॉज फिल्ड विद अनप्रेसिडेंटेड ऑप्टिमिज्म। तो देखिए यहाँ पर बोला गया जो पूरी कंट्री थी उनके अंदर मतलब एक अनप्रेसिडेंटेड अभूतपूर्व एक आत्मविश्वास या फिर ऑप्टिमिज्म, एक आशा उनके मन में आ जाती है। I asked my father for permission to leave Rameshwaram and study at the district headquarters in रामनाथपुरम। तो देखिए यहाँ पर बोला गया जो एपीजे अब्दुल कलाम अपने फादर से परमिशन के लिए पूछते हैं कि क्या मैं रामेश्वरम को छोड़ सकता हूँ आगे की स्टडी के लिए, और डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर मतलब रामनाथपुरम के अंदर वो जाना चाहते थे आगे की पढ़ाई करने के लिए। अब देखिए आगे क्या होता है। He told me as if thinking aloud, अबुल आई नो यू हैव टू गो अवे टू ग्रो। तो देखिए यहाँ पर जो उनके फादर होते हैं वो बोलते हैं कि अबुल मैं जानता हूँ कि तुम्हें ग्रो करने के लिए यहाँ से दूर जाना पड़ेगा। डज द सीगल नॉट फ्लाई अक्रॉस द सन
अलोन एंड विदाउट अ नेस्ट। तो देखिए यहाँ पर वो सीगल जो होता है, जो पक्षी होता है, उसका एग्जांपल देते हैं कि क्या वो सन से ऊपर नहीं उड़ती, अक्रॉस द सन मतलब बादलों में नहीं उड़ती है बिना किसी नेस्ट के, अकेले। इस तरीके से वो बोलते हैं कि जो सीगल होता है, जो पक्षी होता है, वो अकेला और बिना किसी घोंसले के वो उड़ता है, ऐसा वो बोलते हैं। ही क्वेटेड खलील गिब्रान टू माई हेजिटेंट मदर। तो देखिए यहाँ पर बोला है कि खलील गिब्रान जो होते हैं, उनके जो थॉट्स होते हैं उनको वो उनके हेजिटेंट मदर, जो घबराई हुई मदर होती है, उनको वो बताते हैं। तो ये खलील गिब्रान का एक कोटेशन है, वो बोला गया है, योर चिल्ड्रन आर नॉट योर चिल्ड्रन, दे आर द सन्स एंड डॉटर्स ऑफ लाइफ्स लॉन्गिंग फॉर इटसेल्फ। तो देखिए यहाँ पर बोला गया है, उनका जो कोटेशन है कि जो तुम्हारे बच्चे हैं वो तुम्हारे बच्चे नहीं है। ये किस चीज़ के हैं? द सन्स एंड डॉटर्स ऑफ लाइफ्स लॉन्गिंग, है ना, डिज़ायर जो होता है, मतलब बच्चों का जो लाइफ को लेकर के डिज़ायर होता है, उनके ये बच्चे हैं, ऐसा वो बोलते हैं। दे कम थ्रू यू बट नॉट फ्रॉम यू, you may give them your love but not your thoughts for they have their own thoughts। तो देखिए जो खलील गिब्रान का जो कोटेशन होता है, उसको बोलते हैं कि जो बच्चे हैं वो तुम्हारे उससे तो आते हैं पर तुमसे नहीं आते हैं। तुम उनको अपना प्यार तो दे सकते हो मगर अपने थॉट्स नहीं दे सकते हो, क्योंकि उनके अपने थॉट्स होते हैं, अपने डिज़ायर होते हैं, ऐसा मतलब खलील गिब्रान जो है वो बोलते हैं। तो ये जो पूरी स्टोरी थी, जो ये थी एपीजे अब्दुल कलाम की जो एक्सट्रैक्ट है विंग्स ऑफ फायर का, उसमें से ली गई थी उनके चाइल्डहुड के बारे में। तो आई होप कि आपको ये पूरा अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। तो फ्रेंड्स आई होप कि आपको ये पूरा चैप्टर बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, और इसी तरह से कीप वॉचिंग, कीप लर्निंग एंड कीप मूविंग। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।